आप? मैं ये कहती हमने 20 डॉक्टर्स को दिखा लिया और इवन संजीव मित्तल को भी दिखा लिया। अच्छा। आराम ही नहीं हुआ दवाई से किसी भी। डॉक्टर संजीव मित्तल सहारनपुर के बहुत बड़े डॉक्टर हैं। हाँ जी, बस उनकी दवाई से आराम नहीं हुआ, लेकिन काफी इतना वो था ना, ये मैंने एक शीशी और वो पाउडर खाया और मेरे को बिल्कुल ठीक हो गया। लेकिन अब फिर मैं दोबारा इसलिए लेके जा रही हूँ कि जो कुछ भी है ना कसर वो सही हो जाए, वो दोबारा सही हो जाए। आपका नाम मैडम? रूबी गोयल। रूबी गोयल। अच्छा, इससे पहले आप कौन सी दवाई इस्तेमाल करते थे खांसी के लिए? अब ये तो नहीं पता, वो डॉक्टर एलोपैथिक, आयुर्वेदिक? आयुर्वेदिक नहीं, एलोपैथिक। एलोपैथिक करते थे। ये आपने पहली बार आयुर्वेदिक यूज की, इससे आपको फायदा मिला जी। किसी औरों के लिए कोई संदेश? बस मैं तो ये कहती हूँ, लेकिन खांसी के लिए बहुत अच्छी दवाई है ये। और मैंने सुबह अपने भैया को भी स्पेशल फोन करके कहा, पता नहीं यहाँ से ले भी गए होंगे, वो व्हाट्सएप करा था मैंने ये दोनों चीजें उनको। थैंक यू मैम। ओके भैया, एक बार ये शीशी दिखा दें, एक बार शीशी दर्शकों को दिखा देंगे आगे। थैंक यू।